मैच स्टार्ट हो गया और ये फाइनल मैच चालू हो चुका है दोस्तों। रॉनी के टीम फर्स्ट हमारी लीडर बोर्ड्स में एंड मैच स्टार्ट हो चुका है। देयर यू कैन सी मैच नंबर 5। आपको आवाज सुन रही है? कैन यू हियर द रोर? डू यू हियर द रोर इन द जीएमसी बालायोगी स्टेडियम इन हैदराबाद? ग्रैंड फिनाले मैच 5। ओ भाई बहुत मजेदार, बहुत मजेदार। दिस इज द फाइनल मैच। दिस इज वेयर इट ऑल गेट्स डिसाइडेड कि हमारे इंडिया में नंबर 1 टीम है। तार अटक गया हमारा। एक्सक्यूज मी प्लीज वेट अ सेकंड। हमारा तार अटक रहा है। कोई टेंशन की बात हमारा है तार ही अटकता रहता है। तार ही अटकता रहता है। उलझे रहते हैं तार में। अरे यार ये है ओ भाई फ्लाइट पाथ देख। ये क्या है? ये पूछेंगे कि आगे तो ग्लाइड कर ही नहीं पाएंगे। बहुत यूनिक फ्लाइट पाथ है। आई थिंक सो लोग ग्लाइड करके ऊपर की तरफ जाने वाले। आई थिंक जल्दी पैराशूट खोलेंगे। आई थिंक सोल और गॉड्स ये दो बंदे जो है, ये दो स्क्वाड है, आई थिंक इन लोग ही बड़े सेफ जाने वाले। देयर इज नो पॉइंट ऑफ देम टू गो प्ले अ गन स्लिंगर गेम और खत्म हो जाएगा। लोग टॉप 5 भी अगर होल्ड करते तो उन लोगों के पोजीशंस होल्ड मतलब 1 और 2 से तो वो कहीं नहीं जा रहे। टॉप 5 अगर पहुंचते अगर हमें अगर मिल जाता ना कौन किसका रैंकिंग क्या हम कुछ डिसाइड कर पाते हैं। अभी मिला नहीं है वैसे कुछ। एनीवे देखते हैं फ्लाइट पाथ। दो टीम मुझे दिख रहा जाता। वो मिलिट्री कोई नहीं गया। मिलिट्री कोई नहीं आ रहा। सब नॉर्थ साइड जाते हुए। सब बंदे नॉर्थ साइड। ये एक लाइक आज हमने देखा है कि मिलिट्री में बहुत कम टीमें गई हैं। कोई फाइट नहीं हुई इतनी। कोई नहीं गया। बट एक दो टीमें गई हैं लाइक जो नोवा से निकल कर फिर मिलिट्री। ये फिर से इधर एफएफ अमन इतनी जल्दी नॉकडाउन होता। और ये एफएफ का स्क्वाड जो वो 3rd नंबर पे था। सो दे डोंट अफोर्ड। अभी वो अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर वो लोग यहाँ पे आ रहे तो अपनी स्टैंडिंग बहुत जल्दी गिरा लेंगे। और एक्चुअली दो बंदे ऑलरेडी गेम में मर चुके हैं। 78 अलाइव आउट ऑफ 20 टीम्स। मम्मी ने मारा अभी उसको एफएफ। जिन लोग हमें जस्ट ज्वाइन कर रहे हैं सारे लाइव स्ट्रीम में, लेट टेल यू गाइस दिस इज द फाइनल मैच ऑफ ओप्पो प्रेजेंट्स PUBG मोबाइल इंडिया सीरीज 2019 ग्रैंड फिनाले। दिस इज द ग्रैंड फिनाले। आज ये स्टेडियम से एक टीम, कोई भी एक टीम उस ट्रॉफी को लेकर बाहर जाएगी और उस डिस्क्रिप्शन, वो टाइटल के साथ जाएगी कि द बेस्ट टीम इन इंडिया। Actually. Who is it going to be? बहुत सारी और टीमें हैं जो टॉप में नहीं भी आएगी। एक्चुअली दे विल गेट एन एक्सपोजर कम्युनिटी आल्सो बिकॉज़ आई स्पोक दिस विद परितोष एज वेल। द थिंग इज आज जितने भी टीम्स यहाँ पर आए इन लोग ऐसे नहीं आए। ऐसे मजाक नहीं है। जो भी टीम है, अगर भी कोई टीम लास्ट 10th पर आ रही वो ऐसे लल्लू नहीं है जो घर से उठ के आज खेलने आ गए। यहाँ पर आने के लिए भाई बहुत पापड़ बेले उन्होंने, बहुत पापड़ बेले। 5 लाख रजिस्ट्रेशन 5 लाख लोगों में से, मतलब समझ रहे हैं 5 मिलियन 5 लाख लोग में से ये बंदे आज यहाँ पर आए। ये 20 टीम, ये 80 लोग। दिस आर द टॉप 80 इन इंडिया। कैन यू बिलीव? इंडिया के टॉप 80 प्लेयर्स हमारे सामने बैठे खेल रहे हैं। एक तो आपको पता है कि कितना क्रेज रहता है PUBG मोबाइल का, और उसमें से भी 5,77,000 उसमें से भी जो अपना ड्रीम अभी पूरा कर रहे हैं PUBG मोबाइल इंडिया सीरीज के फिनाले के स्टेज में बैठे हुए हैं और वो लोग परफॉर्म कर रहे हैं अपना फाइनल मैच 2019 का। और ये खेलना भी कोई छोटी बात नहीं है। अगर भी आप जीतो या ना जीतो, बट आपने जो ये खेला, आप जो यहाँ तक पहुंचो इतने लोग को हराकर, दैट इज अ वेरी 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 बिग अकॉम्प्लिशमेंट फॉर यू। देयर यू कैन सी, मेरे को दिख गई है सोल की टीम वहाँ पे। जॉर्ज पोल कंटेनर्स अपने ट्रेडमार्क जगह पे वो लोग बहुत दूर, उनके लिए सही जगह फिलहाल। दे हैव इनफ प्लेस टू कीप काम, चिल मारो और वेट करो ताकि बाकी सब मरे। उनके आसपास कोई नहीं आएगी और मेरे ख्याल से जॉर्ज पोल कंटेनर्स बहुत देर तक जोन में रहने वाला है। और मिलिट्री बेस यहाँ पे किसी टीम ने ना जाके सबसे बड़ी गलती करे। किसी को भी एक थोड़ा सा लाइक, पर उन्हें क्या पता कोई और नहीं आ रहा है। उन्हें क्या पता। एफएफ फ्रॉस्ट यहाँ पे एक्चुअली लास्ट मैच है। आई डोंट थिंक कि मैक्सिमम टीम्स इस लास्ट मैच में छुप के खेलने वाली। आई बिलीव सबको रश करके एकदम गन स्लिंगिंग मैच खेलना चाहिए। यहाँ पर स्प्रे करते हुए, और उसका भी एक रीजन है बिकॉज नीचे वाली जो टीम होगी वो ऊपर वाली टीम का गेम बिगाड़ सकती है। बिल्कुल नहीं एक्चुअली अब नहीं जीतेंगे तुम्हें भी जीतने नहीं देंगे। एक्चुअली जो नीचे 15 से नीचे की जो टीमें होंगी ना वो क्या करेगी कि अब जैसे मॉर्टल वगैरह वो लोग, अगर उनको मान लो कि प्रेडिक्टेबल है कि मॉर्टल जाएगा कंटेनर्स और जाके उनको रश कर दो, और मॉर्टल वगैरह ऑब्वियसली वो लोग अपनी पोजीशन होल्ड करने के लिए खेल रहे हैं, ना कि वो लोग एग्रेसिव खेल रहे हैं, तो वो लोग फाइट लेने से थोड़ा सा डरेंगे। पर यार एट दिस मोमेंट, एट दिस सिचुएशन, आई थिंक सभी बंदों को, जो भी टीम्स एटलीस्ट 11 के नीचे है, उन लोग को रश करना चाहिए। उन लोग को सिर्फ रश करके मार पीट करना चाहिए। बहुत ही अच्छा तुम्हारे पास ये अपॉर्चुनिटी। और यार अगर इस टूर्नामेंट के बाद आई बिलीव जब इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया को रिप्रेजेंट किया जाएगा इन PUBG मोबाइल टूर्नामेंट्स, जैसे अभी क्लब ओपन आ रहा है, ऐसी जगह पे हमको बहुत ही बढ़िया टीम्स देखने मिलेगा। जैसे लास्ट टाइम हमारे साथ हुआ, कॉम्पिटिशन बढ़ रखा है। कॉम्पिटिशन भाई लास्ट टाइम मुझे अभी तक याद है, वो थाई बंदा जो चिढ़ा के गया था हमको ना, भाई बेटा आएंगे, बेटा हम आएंगे, हमारा टाइम आएगा। अब कंपटीशन बढ़ गया है, इंडिया में भी स्किल लेवल और ऊपर। आओ ना क्लब ओपन में, आओ ना भाई, पकड़ के पेलेंगे तुमको। एंड उससे भी बड़ी बात, यहाँ पे जो टीम बैठी होगी लास्ट ईयर, इन लोगों को याद होगा कि TTN जो थी यहाँ से डायरेक्ट क्वालिफाई करके PMSC गए थे, और जो यहाँ पे टॉप
कि टीम यहाँ पे जो अगर जो भी #1 यहाँ पे निकलती है हमारे सामने PMIS में, तो उनको एक बैक ऑफ द माइंड में रहेगा कि यार हमको शायद आने वाले इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में थोड़ा सा फायदा मिले। Who knows, nobody knows that. Anyway यार, यहाँ पर आते हैं 76 और 2 लोग कहाँ पर मर गए। We did not have any idea to see. PUBG इतना बड़ा गेम है कि you have no opportunity to see 4 लोग मरे हैं एक्चुअली पूरे और 2 मतलब स्प्लिट होके मरे। टीम है अभी 20 की टीम है। और यहाँ पर टीम 2 के तरफ रश करता हुआ स्ले की टीम, यहाँ पर 2 इजी क्रेट्स के पास घरों में छुपा हुआ है और उनके पास वो जो ग्रेनेड के सुंदर कलर देख रहे हो वो है फॉर द फर्स्ट ईयर एनिवर्सरी ऑफ PUBG मोबाइल। एंड सबसे बड़ी बात यहाँ पे FF के बंदे यहाँ पे लूट करके निकल चुके हैं ऑलरेडी। ओ भाई क्या नेड्स फट रहे भाई, एक के बाद एक फटे जा रहे हैं, एक के बाद एक फटे जा रहे हैं। यहाँ पे थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव यूज करते हुए 2Z4 के आकाश एंड नीचे साज है आई थिंक। क्या होगा यहाँ पर, और गोली चल रही है, एक बंदा नॉकआउट हो चुका है स्ले का एक और बंदा नॉकआउट, 2 बंदे 3 बंदा नॉकआउट, 40% एक ही बारी में भाई स्ले आउट ऑफ द गेम, द फर्स्ट स्क्वाड टू बी एलिमिनेटेड। पहला स्क्वाड यहाँ पे जो है पूरा एलिमिनेट हुआ है फाइनल मैच में। तो GG हो चुका है यहाँ पे स्ले की स्क्वाड के लिए। F's in the chat boys, F's in the chat everybody। तो बहुत यहाँ पे 2Z4 यहाँ पे थोड़ा सा खुश रहेगी बिकॉज उनको नोवो की लूट मिल गई, प्लस उनके पास 4 इंपॉर्टेंट किल आ चुके हैं। और ये हम लोग बढ़ते हैं दरिया किनारे इस इलाके में। ये जगह अगर आपको पता नहीं, जगह जॉर्जबुल क्रेट्स के बस साउथ में है। एक जो रोड जो पास होती है सीधे प्रीमॉस से लेकर जॉर्ज के तरफ, आप देख सकते हो मैप पे 2 एयर ड्रॉप शायद से सोल की टीम को फ्लेयर गन मिला है और एयर ड्रॉप्स उन्होंने डाल दिए वहां पे। 2 एयर ड्रॉप्स आकर पहुंच गई उधर। ओ भाई ये मैच बहुत ही अपार्टमेंट में भी वहाँ पे एक और ड्रॉप है, वो शायद से नॉर्मल ड्रॉप रहेगा और वहाँ पे एक फ्लेयर नॉर्मल ड्रॉप तो आया नहीं है, अभी तक आया नहीं। जब वो मैच फर्स्ट सर्कल क्लोज होकर कभी आता है। ओके मेरे को सेकंड भी क्लोज डाउन हो चुका है। हां अभी तो शुरू नहीं हुआ है, दोनों फ्लेयर्स बड़ी। बट मुझे लग रहा है जॉर्जबुल क्रेट्स के एरिया में बहुत ज्यादा लोग हैं कंपेयर टू पहले में ही ऑम आ चुका है यहाँ पे। AWM आउट टीम है यहाँ पे। फंकी मंकी है, हक दिए ड्रॉप को लेके, फंकी मंकी है ड्रॉप पे हक दिए। अरे ये तो गिर जाएगा, लाइक स्लांट में है तो आई थिंक गिर जाएगा वो इजीली, और ये तो बहुत प्यार से गिरेगा। आ चुका है सोल के पास इन जॉर्जपुल। यार मुझे भी लग रहा है कि आई एम बीइंग वेरी बायस्ड, और क्या करे इतना अच्छा खेल रहे हैं इन लोग यार, बायस्ड। और चैट में लग भी रहा होगा कि यार मॉर्टल एंड मॉर्टल, बट लास्ट वाले मैच में खुद ही देख लो 14 किल्स क्या करे आदमी अभी। पता है तुम चैट, जिन लोग भी अभी चैट में देख रहे हो ये लाइव स्ट्रीम, पता है जब मैं यहाँ पर आया था ना, रियल इसकी मॉर्टल इज प्लेइंग इन द फाइनल्स, मैंने पता है पहला चीज क्या बोला, इसको पता है कितने को बता रहा है, इसे क्यों लिया भाई, इसे बट नहीं जीतेगा कोई और, नहीं जीतेगा, और वही हो रहा है भाई। सेम को स्टार्टिंग में ये लोग लीडर बोर्ड के टॉप पे थे और एंड मैच तक टॉप पे भाई, मतलब बिल्कुल किसी और को आने का मौका दिया है। मतलब उन्होंने बोल दिया भाई हम तो इधर है, तुम लोग सेकंड देख लो, तुम सेकंड से देख लो, सेकंड से तुम आगे बात कर लो भाई, हमारा पता नहीं, हम इधर है, हम यहाँ है भाई, हम देख लेंगे अपना। अब मॉर्टल ये लोग व्हीकल्स इकट्ठे कर रहे हैं। एक और यहाँ पे शायद से ओके रौनक गया है वहाँ पे अपार्टमेंट्स में एक और गैराज हाउस से एक व्हीकल लेने के लिए, मे बी वहाँ पे उनको डासे या फिर यूएस मिल जाएगी। और यहाँ पे INF अकॉर्डसन यहाँ पे स्पॉट कर चुका है एक और वहाँ पे स्क्वाड है, आई थिंक 16 स्क्वाड है, 18th नंबर स्क्वाड है वहाँ पे। ओके यहाँ पे द ड्रीमर्स की फाइट हो चुकी है विद मैक्सिमस ओमेगा और एक्सपेरिमेंट वहाँ पे एक दूसरे कंपाउंड, और नोवा पीछे वॉच टावर से आ रहे हैं एंड आइकॉनिक और ओके नोवा आ गया यहाँ पे, और पीछे से आईक्यू आ रहा है। ओके आईक्यू आ गया पीछे से वॉच टावर से एंड नोवा बैठे फर्स्ट फ्लोर पे बैठा, आई थिंक यप। आइकॉनिक पीछे से टीपी पिलर एंड आईक्यू स्पॉटेड है यहाँ पे, निकल चुका। और किरण कार्ड और वो लोग भी पीछे से रिच पे दिख रहे होंगे नंबर 4 की टीम। कैन यू सी दैट ग्रेनेड भाई, क्या सुंदर। बट एक्सपेरिमेंट का यहाँ पे राइट हैंड साइड से फ्लैंक देखो, वो राइट हैंड साइड वाली बिल्डिंग में एक्सपेरिमेंट भी लाइक कोई भी सामने से मारेगा उसके पास एक डिफरेंट एंगल रहेगा, बट आईक्यू यहाँ पे देखते हैं कौन सा एंगल लेने की कोशिश कर। बट मैक्स किंग यहाँ पे एक छोटा सा शेक रहता है वहाँ पे, थोड़ा सा आराम से चिल मार रहा है वो, ये कोई दिक्कत नहीं, तुम लोग फाइट कर लो। मैं चिल मार रहा हूँ यहाँ पर, और ये आईक्यू का नीड आता हुआ, अरे गलत, बहुत ज्यादा गलत। ये क्या था भाई, अपने ऊपर ये तो बोलेगा भाई अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार लिया, और मैक्स के बंदों को ये क्या था भाई, चांस मिल गया भाई, अब मैक्स के बंदों को पुश करने का चांस मिल गया। उसका खुद का नेट फटा। हाँ एक्चुअली वो विंडो से फेंक रहा था पीक करके, वो ऊपर गया और नीचे टप्पा खा गया। ओ यहाँ पे नोवा ने यहाँ पे नॉकडाउन करा है मैक्स किंग को।
F's in the chat, boys. आइकॉनिक भी लाइक थोड़ा सा वहाँ पे कवर फायर देता हुआ पीछे से। आइकॉनिक भी यहाँ पे नॉकडाउन हो चुका है। यहाँ पे मैक्स कृतिक एक और कवर फायर आता हुआ यहाँ पे मैक्स सतन बचा हुआ है। सतन की सेकंड खत्म, ड्रीमर्स खत्म ब्रो। अगेन ड्रीमर्स गॉट एलिमिनेटेड इन द अर्ली स्टेजेस ऑफ द मैच और फाइनल्स। और मैच 5 में second फिर team वही to हुआ। be eliminated out of the match number 5 of grand finale. मजे की बात है मैक्सिमस का कोई भी बंदा फिनिश नहीं करा वहाँ पे द ड्रीमर्स ने और उनके तीनों बंदे वहाँ पे रेव हो जाएंगे और ये वाला एक ड्रॉप है M249 लाइक इजी। लेवल 3 हेलमेट वेस्ट अगर वो लोग लेना चाहे तो ले सकते हैं बट सामने से एक टीम निकल चुके हैं वहाँ से। ओके फंकी मंकी वाले बंदे बान ये कहाँ पे है लोग? ये लोग है वही साइड पे जहाँ पे प्रीमोस नहीं बोल रहा मैं, जॉर्ज क्रेट्स के साउथ में, साउथ टुवर्ड्स द साउथ। ओके जो तुम्हारा हॉस्पिटल के जो पीछे वाला जो आउटस्कर्ट्स है हॉस्पिटल से अगर तुम नहीं आउटस्कर्ट हॉस्पिटल से यहाँ पे जो वेस्टर्न साइड वाला हॉस्पिटल से वेस्ट साइड में एकदम एक्सट्रीम वेस्ट में वहाँ पे दौड़ रहे हैं लोग। तो ये पूरी टीम अकेले दौड़ते हैं। आई थिंक ये एफएम की टीम ये लोग क्या कर रहे, चिल मार रहे चल मार रहे प्लस वो लोग सोच रहे कि स्टैंडिंग्स वगैरह होल्ड करे। मैं तो बोल रहा हूँ ऐसे टाइम पे जो लास्ट में टीम होता है ना उन्हें बोले क्या करना है, चला मस्ती करो, मस्ती करते आओ खेले। आखिरी वाली टीम तो वही करेगी। मैंने बोला ना कि वो अच्छी टीम अगर उनके सामने आएगी दे विल रुइन देयर केस। नहीं मैं अगर होता ना ऐसा अगर मैं होता ना मेरी टीम में लास्ट होता है तो चलो नाचो भाई, उतर के नाचो, कुछ तो हो जाएगा, स्कूल उतर के छत पे नाचो कुछ मजे। नहीं पता है मैं कहाँ उतरता मेरी टीम को लेके, वो जो स्कूल के जो पास वाला जो स्विमिंग पूल बिल्डिंग है ना उसकी छत पे। अच्छा स्विमिंग पूल वाले जो छत है और वो नाश्ता उतर के आके मार के दिखा मुझे, तो मार के दिखा मुझे नाचोगा बैठ के इधर। ओके यहाँ पे कार 98 के शॉट्स दिख रहे हैं। यहाँ पे पनिशर की टीम के एक बंदे के पास वहाँ पे कार 98 दिख रही है। INF निशेंडर यहाँ पे उसके पास है M460 एंड आई डोंट नो व्हिच स्कोप ही हैव राइट नाउ। और जोन यहाँ पे एक्चुअली एक और क्लोज इन हो रहा है। यहाँ पे देखोगे तो अगला जोन देखते हैं क्या पहला बनने जोन वाला है। एक्चुअली फर्स्ट जस्ट क्लोज हो रहा है, अभी क्लोज इन हो रहा है, देखते हैं। टीम नंबर 5 द पनिशर। वहाँ पे देखो बैटमैन मार रहा है आराम से कार 98 के चांटे। ये जो है ये टीम ने एक बंदा अपना खोया है, टीम 16 जो है TBS, इन्होंने अपना एक बंदा खोया यहाँ पर। बी स्क्वाड सैक्स बैटमैन ये मार रहा था कार 98 के चांटे और वो तो सामने से तो निकल गई। हो बच गए बेचारे, निकल गए मार खाने से बच गए। लेट्स सी कितनी देर ये लोग होल्ड करेंगे वाला कंपाउंड बिकॉज आखिरी में ये लोग जोन के बाहर हैं। अभी सेकंड फेज अभी क्लोज इन करेगा 3 मिनट बाद और ऑलरेडी ऑलमोस्ट यहाँ पे 12-13 मिनट हो चुके हैं और 18 टीम यहाँ पे मर चुकी है। बट ये सेम केस हमारा होता था स्टार्टिंग वाले मैचेस में कि 18 टीम अलाइव होती थी जब 20-22 मिनट हो जाते थे। बट वही है फाइनल्स है, सारे रश करके खेले, सबको पॉइंट्स चाहिए। सबको पॉइंट्स चाहिए और यहाँ पर एक और फ्लेयर का ड्रॉप और एक नॉर्मल ड्रॉप, नहीं 2 फ्लेयर ड्रॉप्स है। 2 फ्लेयर ड्रॉप है। 2 फ्लेयर ड्रॉप एक्चुअली पता है हो क्या रहा है इसमें, जहाँ तक मेरे को न्यूज है, जहाँ पे फ्लेयर ड्रॉप तुम चला रहे हो ना उसके साथ एक और गिफ्ट ड्रॉप आ रहा है एनिवर्सरी के लिए। जहाँ तक मेरे को जहाँ तक मेरे को न्यूज है ऐसा कुछ हो रहा है एक्चुअली। हो रहा है। इज दिस ट्रू? मजाक कर रहे हैं? हाँ नहीं मजाक नहीं कर रहा एक्चुअली। अगर मैं कल घर चैट में गाइस चैट में लिखो अगर ऐसा कुछ है तो। मैं कल घर पे जाएगा पक्का, और अगर नहीं आया यू कैन फिर मैं तेरे घर पे आएगा हॉकी स्टिक लेके। नहीं यार मुंबई दिल्ली बहुत ज्यादा दूर है। आएगा मारने में? आएगा, मैं आऊंगा मारने तो घर पे, तेरे घर पे आके मारूंगा हॉकी स्टिक। अबे रहने दे, अभी रुक जा, चैट में आएगा मेरी ख्याल से। देख हम चैट को बैठे ऐसे चल हम भी चल मार रहे हैं फाइनल में, चल मार रहे हैं लास्ट मैच। ओ ये क्या 2-4। अच्छा इन लोग पानी की सवारी करने गए। और इसकी टीम का नाम पता है क्या है? जैसे आगे आकाश है। हेलमेट्स देख 3 बंदे के पास लेवल 3। बट इस टीम का नाम पता है क्या है? 2 easy for आकाश। 2EZ4 का मतलब है 2 is for आकाश, बहुत ज्यादा इजी आकाश के लिए। आकाश कौन है? ये रहा ना उसकी टीम का नाम, जैसे 2EZ4 आकाश, अब जैसे 2EZ4 रिबल, 2 easy for रिबल। अच्छा ऐसा है, ऐसा है। इसको डिकोड करा मैंने अभी। दिमाग बुद्धि लगा है। आधे लोग को चैट में समझा नहीं, बात अलग है। 2 is for ओके यहाँ पे FF फ्रॉस्ट और ये पूरा स्क्वाड। ओके देख चैट में लोग बोल रहे नहीं आएगा, क्या डरा तो लोग को तू देख यस बोल रहे थे कुछ, कुछ मेरी साइड पे देख। यस ओके क्लोज रेंज फाइट। ओ बड़ी नॉकआउट भाई, कितना 12th लायन किंग के 1 HP है और एक डीपी सोल साइको है वहां पे, वो भी नॉकडाउन पड़ा है वहां पे। ओ थर्ड पर्सन का फायदा। स्क्वाड 99 का प्रतीक और वहां पे एक बंदा रेव दे रहा है उसको, बट कवर फायर मेरे ख्याल से। ओके ये लोग अकेले बचे इस वाले कंपाउंड में। आराम से बैठो, हील करो, अब कोई दिक्कत नहीं है। शैक में घुस के हील करेगा, चिल मार के बंदा, कोई टेंशन नहीं है। और ये भी जोन में आई थिंक अभी 17 बंदे भी जोन, 17 स्क्वाड भी जोन में और 50 सेकंड के अंदर थर्ड जोन हमारा शुरू हो जाएगा। Less than 40 seconds right now. 17 teams in the game, 64 players. Guys, जो लोग जस्ट अभी ज्वाइन किए, मुझे दिख रहा है बहुत सारे लोग धीरे धीरे ज्वाइन करेंगे इस मैच।
मैच को देखने के लिए अगर आप ज्वाइन कर रहे हो, बहुत सही टाइम पे ज्वाइन किए हो। ये है द पबजी मोबाइल इंडिया सीरीज 2019 ग्रैंड फाइनल्स का लास्ट मैच। सोल इज ऑन द लीड, उनके बाद एक गॉड्स, बहुत ही क्लोज मैच दोनों के बीच में। सोल मॉडल आपके स्क्रीन पे बहुत सारी किल्स लेकर बंदा यहाँ पर, बगैर 0 किल्स धीरे धीरे नीचे आता हुआ ये उतरे जॉर्ज क्रेट्स के पास और धीरे धीरे बढ़कर अभी उन लोग गाटका के पास आकर वहाँ पे वो लोग एक्चुअली उसको प्लेन दिख चुका है मॉडल को, वो देखेगा कि ड्रॉप अगर आसपास कहीं पर गिरा तो उनके पास एक व्हीकल होगा ऑब्वियसली, बिकॉज अगर वो लोग जॉर्जिया पोल से घटका आए तो सो दे विल गो फॉर द ड्रॉप। एंड फायर फोर्स ने 2 बंदे खो दिए थे वहाँ पे, नो में जो स्ले के बंदों ने मारे थे उनके अमन और बड़े बच के निकल गए फॉर द रैंक पॉइंट्स। रैंक पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर भी आपका टीम मर जा रहा है और आपका अकेला बंदा बच के निकल सकता है, देयर इज नो वैल्यू। क्योंकि हम जब कैजुअल गेम्स खेलते हैं हमारे टीम्स मर जाए, लास्ट बंदे को हम यूजुअली मर जाने बोलते हैं, बट यहाँ पर ना, यहाँ पर बिल्कुल झाड़ी में छुप जा तो कोई दिक्कत नहीं, तो पॉइंट्स ले आ, तो भाई पॉइंट्स चाहिए हमें। बिकॉज क्या पता 1 या 2 एक्स्ट्रा पॉइंट, मतलब 10-20 पॉइंट, इनको क्या पता अच्छे खासी प्राइस अमाउंट, जैसे 50 के बाद 75 के, तो 25 के सिर्फ वो 20-30 पॉइंट का वो लाइक जो तुम्हारा सर्वाइवल पॉइंट है वो तुम्हें दे जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल। वो PSUD का स्क्वाड यहाँ पे फिर से 2 व्हीकल में घूम रहा है, उसके आगे एक पनिशर्स का स्क्वाड घूम रहा है उसके आगे। देखते हैं फाइट होगी, नहीं अगर कोलिजन हुआ तो फॉर श्योर फेज तो अकेला होगा तो मरेगा, बिकॉज 3 और 1 में रेशो में वो लोग चल रहे हैं और ड्रॉप के लिए जा रहे हैं। आई थिंक ये दैट्स सोल जो ड्रॉप की तरफ जा रहा है, एक और टीम ड्रॉप की तरफ आ रही है। दिस टीम नंबर 5 द पनिशर्स। फन फैक्ट, पनिशर्स की अभी तक एक भी किल्स नहीं है। पनिशर्स इस मैच को खत्म करने के पहले यहाँ पर हुआ है, दिस इज द फर्स्ट किल फॉर देम इन द एंटायर डे। आज के पूरे दिन में इनका ये पहला किल है, अगर ये किल किया उन्होंने अभी तो दैट्स द फर्स्ट किल। 0 किल था ये मैच के पहले, उनको 0 किल्स था। ओके, इंटरेस्टिंग फैक्ट टू नोट डाउन। नहीं मतलब मुझे पता है क्यों याद है, परिषद हमारे जस्ट सामने बैठे हो और उन्होंने जैसे मरते देखते अरे यार करते हैं और ऊपर से वो पूरे टाइम हमारे को देखते रहते हैं क्या देख रहे हैं लोग, क्या देख रहे हैं, वो जैसे मर गए थे हमें देखते हैं क्या बोल रहे हैं। मतलब वो बंदे खेलते खेलते वो स्माइल कर रहा है वो तो अरे क्या बोल रहा है उसको बोला इन गेम वॉइस माइक है तुम्हारे पास। ओके, यहाँ पे टॉमी गन NSD लेजेंड चला रहा है यहाँ पे। येटी का सर बाहर आ रहा है। और यहाँ पे कितनी ये क्या फेक क्या रखा है इन लोगों ने यार, ये येटी का स्किन, ये ट्रोल वाले कपड़े पहना है बंदा टूर्नामेंट में खेलने के लिए। ओके, हेलमेट के ऊपर से उस बंदे के बाल निकल रहे हैं। ओहो, MK14 वन ऑफ नॉट माय फेवरेट गन्स, बट क्लोज रेंज जिसका एनकाउंटर अच्छा है और जिसका क्रॉस एयर अच्छा यूज करना है तो उस बंदे के लिए MK14 परफेक्ट है, डैमेज ज्यादा है। अगर ऑटो में स्प्रे कर पाओ तो भाई MK14 तबाही गन है, बहुत ज्यादा सही है वो। PSUD के बंदे यहाँ पे स्क्वाड हाउस में एक मेरे ख्याल से कवर फायर देगा और अनमोल यहाँ पे निकल चुका है वो एयर ड्रॉप लेने के लिए। 17 टीमें अभी भी अलाइव हैं यहाँ पे, 17 मिनट हुए हैं, सो 17 पे खतरा ना हो जाए किसी का। ऑक्सी की टीम यहाँ पर टीम नंबर 2 इजी को देखते हुए। और त्रिलोक का आवाज आगे रहेगी कि यहाँ पे एक पूरा स्क्वाड है। ओके, मौली वगैरह आ चुके हैं तो ये तो इसको दिख रहे हैं त्रिलोक कहाँ से त्रिलोक ने उसको मारा 2-4 आकाश उसने नॉकआउट कर दिया। एक तो नेड कर दो भाई, मजा आ जाएगा। बार हाउस में यूजुअली नेड ज्यादा काम आते हैं बिकॉज बिल्कुल पैरेलल बिल्डिंग है, वहाँ पे बहुत ज्यादा डैमेज फैलता है, ना कि कोई दीवार से रुकता है। अभी जितना ये लोग जल्दी पुश कर सकते हैं उतना जल्दी करना चाहिए। और त्रिलोक ने वो ब्रोकन वॉल होल्ड करी हुई है और मेरी ख्याल से उसके बाद वो परफेक्ट एंगल है। क्या वो नेट था जो थ्रो किया गया इनके सामने? नोआ अभी भी टीवी पे ले रहा है, नहीं स्मोक्स है। आई थिंक ये टीम नंबर 2 जो है 2 इजी, ये लोग स्मोक्स कर रहे हैं अपने टीम को उनके टीम से बचाने के लिए, तो गेट अ साइड जहाँ पे उन लोग इनको देख ना पाए। और फिर से कहां से स्मोक करो तुम, हम फिर भी तुमको निकाल लेंगे। ऑक्सी भाई घुसता हुआ ऊपर से यहाँ पर रेड जोन है। अरे वो 2-4 ने वो क्या अगर अपने बंदे को फिनिश कर दिया, आई थिंक उसी का नेट। अरे हाँ, अभी किल फीड में दिखा मेरे को, उसी के नेट से अपने बंदे को मार दिया। अरे हाँ, एक्चुअली वो बाहर फेंक रहा था और वो नीचे अंदर ही गिर गया स्मोक में भी। हाँ, उसने सोचा होगा स्मोक है तो नेट डाल दिया, ये फब्द हो चुका है। और एक और बंदा नॉकड आउट, दूसरा बंदा बहुत लो 2 इजी का लास्ट में सर्वाइव और दैट्स इट, दैट्स द एंड ऑफ 2 इजी। 2 इजी 4 का 2 इजी हो गया भाई। 2 इजी 4 60 प्लेयर्स अलाइव, 60 अलाइव अभी हमारे। और ऑक्सीजन स्मोक डाला अपने टीममेट को रिवाइव करने के लिए। नोवा को यहाँ पे रेम मिलेगा बहुत ही इजीली क्योंकि कोई स्क्वाड नहीं है इनके आसपास और वो लोग जोन के अंदर भी है। शील्ड है अभी 4 क्रेट इन लोगों को लूटने मिलेगी आराम से और बहुत सारी व्हीकल्स हैं, 1 2 3 2 लाइक नॉर्मल अपनी 4 व्हीलर है और अपनी एक बग्गी भी है जो 2 सीटर है। और यहाँ पर थोड़ी सी लूटेंगे
आराम से। और सर्कल अगर आप देखो तो गॉड्स की फाइट हुई है वहाँ पे, गॉड्स रेन के, यार वो लोग मेरे ख्याल से किल निकालेंगे यहाँ से। यार दिस इज अ वेरी क्लोज गेम। अगर इमेजिन अगर गॉड्स रेन और सोल लास्ट में आए, फर्स्ट और सेकंड दोनों 1v1 एंड में, भाई क्या मैच होने वाला है। देन उसके बाद ना हम लोग बिल्कुल बोल नहीं पाएंगे कौन जीत रहा है, हम लोग को लिटरली स्टैंडिंग्स का वेट करना पड़ेगा। 16 टीम है, कुछ कह नहीं सकते। 57 guys alive और यहाँ पर एक फाइट चल रही है टीम 17, दैट इज व्हाट्स द टीम 17? टीम 17 हमारी स्क्वाड 99 है। स्क्वाड 9, स्क्वाड 99। स्क्वाड 99, यप। जो लास्ट टाइम सेकंड आई थी आई बिलीव। और स्क्वाड 99 गाड़ी लेकर दूर जाते वो लोग हुए निकल चुके हैं, उनको अपनी पोजीशंस अभी प्यारी हैं रैंक और वो लोग पॉइंट्स, निकल रैंक चुके हैं। पॉइंट्स सबको But रैंक ऐसे पता है क्या होता है, कभी भी तुम लोग अगर व्हीकल से निकलो, जैसे अभी ये हुआ, एक बंदे ने उसको नॉक कर दिया है ओह vehicle गाड़ी से। के बाहर, और देन उसको रिवाइव करना है, कोई मौका नहीं रिवाइव होता है। और वो बंदे रुके और यहाँ से एक और स्प्रे करना शुरू कर दिया। भाई डीपी विद द 4x, द ओपीएस गन इन टाउन, डीपी विद 4x और 6x। भाई कुछ ज्यादा ही ओपी हो रहा है यार। और वहां से फ्लैंक भी आके आईएमटी के बंदे का, देखो आईएमटी फिनिक्स वहां पे लेफ्ट हैंड साइड से फ्लैंक कर चुका है, और आई थिंक सोल साइको वहां पे स्पॉटेड रहेगा मे बी, और वो स्मोक अगर करेगा तो बहुत सही। इनके पास एक लाइक स्मोक बॉल रहेगा तो कवर रहेगा, और वो अपने जो नॉक टीममेट है उसको रेव दे पाएंगे। फिनिक्स यहाँ पे फ्लैंक तो कर चुका है, अब देखते हैं वो कितना जल्दी वहां पे पुश करता है उन 4 बंदों के पास, एक्चुअली 3। टीम 7 पूरी की पूरी हम आपको स्क्रीन पे दिखते और हुए पूरे फैल के वो लोग पुश कर रहे हैं। हाँ। अगर ध्यान से देखा हो तो आपने, एक्चुअली सर्कल इन लोग के जस्ट पास आके रुकने वाला है, तो लोग सर्कल के एकदम एज पे, सर्कल का एज खेल रहे हैं लोग भी यहाँ पर। डीपी 28 अभी भी मतलब 4x डीपी लाइक लेजर गन है, बहुत ज्यादा लेजर गन है। गॉड्स सक्षम के पास M416 है और पता नहीं कौन सा स्कोप वो यूज कर रहा है, बट गॉड्स का एक बंदा मर चुका है यहाँ पे। ओह वहाँ पे गोली पड़ रही है, और आप इनकी अगर 2 देखो तो kills आपके हैं। टॉप राइट पे मैप के सर्कल के टीम नंबर 7 में गोली पड़ रही है। ये मेरे ख्याल से नेट फटेगा उसके मुंह पे, ओह डैमेज मिला बट मरा नहीं, डिड नॉट काउंट एज अ किल। और एक बंदा उसको स्पॉट हो चुका है। आई थिंक एक बंदा नॉक कर दिया उसने गॉड सक्षम ने, एंड उसको फिनिश भी करना चाहिए। आई थिंक अपना किल सिक्योर करो, क्यों उसको रेव होने के लिए। ओ स्टेप बैक हो चुका है यहाँ पे आईएनएफ स्वप्निल, और वो लोग पुश उसे उल्टा पड़ी भाई। एंड सक्षम यहाँ पे स्टेप बैक हो चुका है। गॉड्स दक्ष भी यहाँ पे नॉकडाउन है। सी सोल वाइपर एंड उनकी भी फाइट हुई है। सोल वाइपर के पास M24 है, दैट इज अ ड्रॉप गन जो उनको जॉर्ज पोल में मिली थी यार। मॉर्टल लास्ट के गेम में पास तो एटलीस्ट कोई DP28 ऑन का हेडशॉट दिखा दो यार लास्ट गेम में, मजा आ जाएगा। एंड सोल ने मेरी ख्याल से पूरा पनिशर का स्क्वाड निकाल दिया है। ओह फिनिश ब्रो, इट्स लाइक कंप्लीट एंड क्रेजी फ्लैंक यहाँ पे आया था और स्टेप बैक करा पनिशर्स था यहाँ एटलीस्ट पे। पनिशर्स ने अभी देख तू खुद देख रहा है, सर पे चले गए भाई उनके सर पे बाद। चले गए। गॉड्स यहाँ पर स्नेक करते हुए सर्वाइविंग पॉइंट करना पड़ेगा यार, एक्चुअली गॉड्स को करना पड़ेगा। 2 गॉड्स बंदे को उनके करना एक्चुअली पड़ेगा। मर चुके हैं, स्टेप बैक हो चुके थे वो लोग। 3 बंदे, द सोल सर्वाइवर इज गॉडल का अकेला बंदा जिंदा है। दैट्स व्हाट इज नेम? गॉड्स इट्स के गॉड्स गॉडल बोला, नहीं गॉडल नहीं है। मॉडल किसको? पूरा स्क्वाड खत्म यहाँ पे। कितने किल्स? ओ FM Funky Monkey ने। गॉड्स के 3 किल, सोल के 3-4 किल्स एट दिस पॉइंट। बट मैटर यहाँ पे ये करता है कि इट्स के कितना, अगर वो ये बंदा आखिरी टॉप 5 तक खींच गया ना, कितना, और अगर मॉडल टीम तो सोल टीम को कोई और खत्म कर जाए तो लाइक वो अपनी फर्स्ट पोजीशन तो लूज कर ही देंगे। अगर यहाँ से गॉड्स का बंदा निकल जाता है तो and that's it. Soul is out of the game at the moment. We are not sure Soul के कितने पॉइंट्स है भाई, क्या होने वाला है। गॉड उनकी 15 में वो लोग मरे हैं, ठीक है, वी आर अज्यूमिंग टीम 15 में वो लोग मरे हैं। 15 और गॉड्स के पास, रिमेंबर गॉड्स के पास 3 पॉइंट्स है, बट दे हैव ओनली 1 गाय सर्वाइविंग। गॉड्स का अकेला बंदा जिंदा है। क्या वो अपने टीम को रैंक पॉइंट्स में आगे ले, आई एम प्रीटी श्योर इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू विन द मैच। अगर वो फर्स्ट रैंक पे ना बहुत मुश्किल होने वाला है, बट अगर वो अपनी टीम को एटलीस्ट टॉप 5 में भी ले आए, अगर टॉप 5 में ले आए तो भाई ये पूरा मैच बदल सकता है आउट ऑफ नोवेयर। और ऊपर से पता है क्या, 14 टीम को इतने ज्यादा सर्वाइवल पॉइंट नहीं मिलते एज कम्पेयर टू टॉप 5। मेरी ख्याल से 100 के आसपास पॉइंट मिल रहे रहेंगे। बट अगर तू देख रहा है गॉड्स के आसपास बहुत सारे लोग हैं, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू सर्वाइव। यहाँ पे अगर स्नेक कर सकते हो, जितना टाइम आप लोग यूटिलाइज कर सकते हो यहाँ पे कि सर्वाइवल पॉइंट जैसे 14 है, अब झटके से मेरे ख्याल से जोन क्लोजिंग होगा और टीमें एक दूसरे से फाइट करने लगेगी, और वो टीम जो अलाइव है वो
नंबर्स नीचे गिरेंगे ऑब्वियसली। अगर गॉड्स के पास और दो लोग भी जिंदा होते और एटलीस्ट एक बंदा जिंदा होता उनके पास थोड़ा चांसेस होता कुछ बचने का, यहाँ पर रैंक पॉइंट्स के लिए खेलने का। 3 किल है, गॉड्स के बंदे को किल्स भी लेना है। एट द सेम टाइम ही आल्सो हैज टू बीट देम बाय 300 पॉइंट्स। सोल का 300 पॉइंट उनसे ज्यादा है, उसको 300 पॉइंट्स तो लाने ही है और उसके ऊपर ही पॉइंट्स लेने कि उसके ऊपर, क्योंकि सोल की टीम ने ऑलरेडी 4 किल्स किए मरने से पहले। दे हैव 4 किल्स बिफोर दे डाई। उनके मॉर्टल वगैरह ने मेरी ख्याल से तो आई थिंक 150 पॉइंट तो इस वाले मैच से कलेक्ट करे होंगे आराम से, बहुत आराम से करेंगे। तो उसको उनसे ज्यादा उसको अभी आई थिंक उसके लिए किल्स लेना बहुत मुश्किल है। ही इज नॉट गोना गो गनस्लिंगिंग, वो गनस्लिंगिंग नहीं जाने वाला है। उसके पास में एक ही चीज है, दैट इज हाइड, सर्वाइव टिल यू कैन। क्या लगता है चैट, क्या गॉड्स यहाँ पर ये अकेला बंदा सर्वाइव करके सोल को आउटलास्ट कर पाएगा? सबसे बड़ी बात, जहाँ पे ये बंदा लेटा हुआ है वहां से पीछे से 2 स्क्वाड आ रही है और अगर तू देख रहा था एक टीम पूरी मर चुकी है, उसका ऑलरेडी रैंक पॉइंट थोड़ा सा और बढ़ चुका है। दिस इज गोइंग टू प्ले अ वेरी बिग फैक्टर फॉर हिम कि बाकी बंदे पहले मारपीट कर देन इसके पास आए। आई थिंक ही डजंट इवन केयर अबाउट द किल्स एट द मोमेंट, बिकॉज़ 4 किल्स है गॉड्स के पास, 4 किल्स फॉर गॉड्स, 4 किल्स फॉर सोल। डू यू नो व्हाट दैट मीन? दोनों के 4-4 पॉइंट्स। ओह माय गॉड, सारी चीजें यहाँ पे पैरेलल हो जाएगी 300 पॉइंट का, जैसे हमने कैलकुलेट करा था कि पिछले मैच तक टोटल स्टैंडिंग तक वो डिफरेंस था। बट अब यहाँ पे गॉड्स को बस सर्वाइवल पॉइंट ही जिता सकता है जैसे जैसे करके। और यहाँ पे नेड्स हो रहे हैं, रैंडम नेड्स, वो पेड़ के पीछे फटेगा क्या? फटेगा नहीं, एक्चुअली वो नेड से फटा है वहाँ पे, डेथ किलर। एक और टीम डाउन। गॉड्स का रैंक धीरे धीरे और आगे बढ़ता हुआ। एक गिर के मारा, बेशरम, गिर के कौन मरता है यार टूर्नामेंट के फाइनल में? भाई गिर के कौन मरता है यार फाइनल में यार? शर्म आनी चाहिए भाई, शर्म करो। ओह, यहाँ पे अब कवर होगा मेरी ख्याल से। मतलब टूर्नामेंट के फाइनल से कौन गिर के मरता है? XD कम ऑन, मैक्स के भी 4 बंदे जिंदा, उनके भी 4 किल्स है। देखते हैं जो भी जोन के सेंटर में आई थिंक ओके गॉड के बंदे ने एक और यहाँ पे नॉकडाउन करा, पूरा फिनिश भी करा है यहाँ पे। INF के बंदे यहाँ पे और ऊपर से आते हैं और ये दोनों अलग अलग साइड से आएंगे। उसका किल चोरी हो गया। Oh what no why? Soul got that win. Soul got that win. I think स्कोर लीडर बोर्ड में कोई और नहीं आने वाला उनसे ऊपर, इम्पॉसिबल है मेरी ख्याल से। भाई उसका एक किल चोरी हो गया। He had one more extra kill, बड़ा गोल चोरी हो गया, but we cannot still say what happened क्योंकि और रैंक पॉइंट्स मिला है इन लोग को मोर देन। अगर FF के बंदे यहाँ पे ब्रो चिकन डिनर निकालते हैं और 8 से 7 के ऊपर से, मेरी कैलकुलेशन हिसाब से कहती है 5 या 7 से ऊपर किल लेते तो दे विल बी ऑन द फर्स्ट पोजीशन मेरे ख्याल से। बहुत क्लोज गेम है बॉयज। इन दोनों टीमें जो टॉप पे थी उन लोगों को 100-200 सर्वाइवल पॉइंट से ज्यादा मिला नहीं और उन लोग चिकन डिनर निकाल के 500 पॉइंट निकाल सकते हैं, प्लस जितने किल्स लेंगे वो लोग। तो FF को यहाँ पे जितना स्पेक्टेट कर सकते हो उतना करो, दैट विल डिसाइड ओनली। और मैक्स का बंदा यहाँ पे अंदर है एक रूम और वो भी नॉक, NSG के सारे बंदे निकाल गया, मैक्स सतन अकेला। लेट्स गो, अकेला बंदा बचा था, कितने लिटरली 1 HP में बंदे ने 4 बंदे निकाले उसने। बहुत क्लोज भाई, बहुत मजेदार मैच होने वाली भाई ये। कैन यू बिलीव दिस? क्या मैच हो रही है भाई ये। Just 20 guys alive, 8 teams in the game. Oppo presents PUBG Mobile India Series 2019 Grand Finals. भाई क्या हो रहा है यहाँ पर? अब मेरे को लग रहा है कि कोई लीडर बोर्ड कुछ नहीं बोल सकते कौन क्या हो रहा है। अगर सोल जिंदा यहाँ तक होती देन हमारे पास तो कंफर्म विनर था, बट अनफॉर्चुनेटली भाई तू टॉप 2 टीम्स नहीं है, टॉप 2 टीम्स ही नहीं है। We cannot say there is a third rank की टीम कौन थी? FF थी, वो अभी खेल रही है वहाँ पे, वही कह रहा हूँ अभी तक खेल रहे हैं। और FF की टीम अगर यहाँ पे जीत जाती है भाई, इनके 9 किल्स है, इनके 9 किल्स है। ये FM है ये FM फंकी मंकी के 9 किल्स और एक बंदा त्रिलोक ने वहाँ पे DP 6 और वहाँ का एक बंदा भी आता है वहाँ पे। FM गुंडा भी वहाँ पे DP चला रहे। गुंडा नाम है उसका? FM गुंडा ही है, उसने देख गुंडा लगा रहा है। FM गुंडा फंकी मंकी गुंडा। और वहाँ पे एक स्मोक कर रहा है, एक्चुअली वो दूसरी टीम को हेल्प कर रहा है, जहाँ पे बंदा नॉकडाउन उसको हेल्प कर रहा है वहाँ पे स्मोक करके। आई थिंक उसको लगा तो नहीं है, बट स्मोक निकल गया। इसकी जो वेस्ट है वो पूरी की पूरी डैमेज्ड है। अभी देखते हैं यहाँ पे FM गुंडा को वहाँ पे पुश करना चाह रहे हैं, बिकॉज वो थोड़े से बंदे स्टेप बैक कर सकते थे, फॉल बैक करते वो लोग फॉर श्योर ऑक्सी के बंदे। और गुंडा यहाँ पर अपना क्रोसा स्प्रे करता है, गुंडा करते दिखा रहा है वो, गुंडा करते दिखा रहा है क्रोसा लेकर। ये तो गलत सीन है, उसके हाथ में गन तक नहीं थी, NM स्टेल्थ के हाथ में, और ऑक्सी हील कर रहा था, बेचारा हील कर रहा था। FM गुंडा भी अंदर है और
आई थिंक रेड्स और वेम्पायर दोनों यार इकट्ठे पुश एफएफ को करेंगे। दिखाओ, एफएफ कहाँ है? एफएम गुंडा निकाल, खत्म जस्ट खत्म। तीन टीम जिंदा है, 3 टीम्स अलाइव इन दिस गेम। प्ले जोन से एक बंदा हमारा BSUD आयरन फिस्ट प्ले जोन से मर रहा है। 3 टीम जिंदा इस गेम में यहाँ पर। द और लास्ट FF नहीं है इसमें। एफएफ नहीं है, एफएफ इज गॉन। वी डोंट नो व्हाट्स हैपनिंग, कौन सी अब टीम पता नहीं INF की क्या स्टैंडिंग है, मैक्स की क्या स्टैंडिंग है और ऑक्सी की क्या स्टैंडिंग है, कुछ नहीं पता अपने को। और यहाँ पे ऑग चल रही है, ऑग 6x। यहाँ पे लेजर देखना कितनी चलती है ऑग 6x। बहुत सारी ऑडियंस अपनी जो देख रही है वो यूज करती रहेगी, बट इट विल बी लाइक बहुत बहुत ज्यादा लेजर चलती है ये। एंड अभी देखते हैं ऑक्सी के कितने बंदे यहाँ पे अलाइव हैं। और यहाँ पे मेरे को दिख रहे हैं INF के 3 प्लेयर जिंदा है। ओके, INF का एक बंदा आगे बैठा हुआ है निशेंडर, और मैक्स सतन जो अकेला बचा हुआ वहाँ पे उस बार्न हाउस में। और वो बंदा आई थिंक ओके वो थोड़ा सा जोन में, उसको ब्रोकन वॉल तक तो आना पड़ेगा। तो वो कंटेनर पड़ा है वहाँ पे, एक डमी कंटेनर, वहाँ तक तो आना पड़ेगा उसको फॉर श्योर। एंड वहाँ पे ऑक्सी के बंदों ने स्मोक बॉल्स देखो कितनी निकाली है भाई। कितने, 1 2 3 4 5 6 7 8 स्मोक्स हैं यहाँ पे क्लोज में ही। और आना पड़ेगा। और ये देखना, ये ऑटो में यूज कर रहे हैं MK14। अरे ऑग देखो, ऑग लेजर भाई ऑग। एक और स्मोक यहाँ पे चल रहा है, उसको पता है बार्न हाउस में एक बंदा बैठा हुआ है मैक्स सतन करके। और ऑक्सी के बंदे यहाँ पे ओपन में आ रहे हैं। ऑक्सी वेम्पायर खत्म होने वाला था, स्वॉपनील भी पूरा ही। और डिशेंडर और वहाँ पे INF नूब नाम है उसका। हेलमेट गया, स्वप्निल हैज लॉस्ट हिज लेवल 3 हेलमेट। ऑक्सी के वेम्पायर को गोली मारी, वेम्पायर बहुत लो प्ले होगा, डैमेज का है बट नहीं गेट्स द किल। AKM से उसने नॉक डाउन करा, इतनी दूर स्प्रे, खत्म ऑलरेडी, ऑलमोस्ट खत्म होने वाला था। रेड्स भी यहाँ पे डैमेज मिला उसको। और वहां पर अकेला बंदा मैक्स की टीम का जिंदा है। INF के 3 बंदे, ऑक्सी रेस कर रहा है बट नेड्स, लुक एट दोस नेड्स, उसके आगे गिर रहा है उस व्हीकल के। INF स्वॉपनिल यहाँ पे स्पॉटेड है। सतन मैक्स की टीम का अकेला जिंदा है यहाँ पर। उसके क्या पता ये क्लच ना कर जाए। एक बंदा उसने स्वॉपनिल को नॉक डाउन करा है INF के स्क्वाड से, और मैक्स सतन यहाँ पे स्पॉटेड रहेगा आई थिंक। सतन एक्चुअली दूसरों को मार रहा है, तो ऑक्सी की टीम को सतन यहाँ से मार रहा है। ऑक्सी की टीम अगर इधर रही, ओके ये तो सतन कैसे नॉक ऑन ऑक्सी। भाई सतन बंदे मार रहा है, पकड़ के लेफ्ट पीक किया, खत्म करा मैक्स सतन ने। एक और बंदा उसका पूरा फिनिश करा। और निशेंडर जहाँ पे उसको रेव देने के लिए जा रहा था, और उस बंदे को भी वापस आना पड़ा उस वाले पोजीशन। और यहाँ पे मैक्स सतन अकेला बैठा हुआ है। INF नूब यहाँ पे देख रहा है, उस बंदे का नाम नूब है। आई एम नॉट टेलिंग हिम नूब, बट उसका नाम भी नूब है। बी है ब्रो, छोटा भी लगा रखा उसने। और ऑक्सी के बंदे ने यहाँ पे छोटा भी लगाया, अच्छा हेडशॉट खाया भाई। छोटा भी लगाने का नहीं। अब निशेंडर अकेला बचा हुआ है। ओ M24 8x स्कोप। ऑक्सी का अब देखो निशेंडर यहाँ पे इतना ओपन में पुश कर रहा है NF। निशेंडर यहाँ पे खत्म। ऑक्सी के बंदे निकाल चुके हैं ये वाली विन अपने बंदों के लिए। फाइनल अ विन फॉर ऑक्सी स्क्वाड। एंड यहाँ पे देखते हैं फाइनल लीडर बोर्ड देखने के लिए कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड। दिस इज वेरी सीरियस, दिस इज सीरियस नाउ। पता नहीं कौन जीतने वाला है, कौन किधर कौन से रैंक पे कौन आया है। दिस इज गोना बी अ वेरी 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 सीरियस मैच राइट नाउ। भाई केतन, okay, going live with who do you think, not just you chat, who do you think is winning? Who do you think chat is gonna win? ओके यहाँ पे अभी यहाँ पे देखते हैं कि हमारी टीम्स वगैरह वापस फिर एक इंटरव्यू के लिए जाएंगे। और अभी यहाँ पे थोड़ी देर बाद हमको लीडर बोर्ड्स मिलेंगे। प्लस यहाँ पे अभी चलते हैं ऑन स्टेज अभीश भाई के पास। आई थिंक दे आर रेडी। नहीं, अभी आई थिंक प्लेयर्स रेडी हो रहे हैं। भाई उन लोग खुद परेशान है, क्या चल रहा है अभी। आप देख लो, सारे प्लेयर्स जाके एक दूसरे के पास बात कर रहे हैं। अभीश इज ऑलमोस्ट देयर, विनर चिकन डिनर फॉर दिस टीम हु हैज वन। अभीश भाई यहाँ पे ऑलमोस्ट रेडी है। एंड थोड़ी देर में आप लोगों को ऑक्सी का इंटरव्यू सुनने को मिलेगा। वहाँ पे बैठा हुआ है ऑक्सी, रेड्स, नोवा, वेम्पायर और हमारा ऑक्सी त्रिलोक। देयर यू कैन सी द हाइप गोइंग ऑन इन दिस इंडोर स्टेडियम। यहाँ पे सारे प्लेयर्स अपनी इन टीम्स को हमारे cheer कर जस्ट रहे हैं। पीछे बैठी है सारी टीम्स, आप देख सकते हो। तो चूंकि अभीश ऑलरेडी स्टेज पे बात कर रहे हैं, लेट्स सी व्हाट्स हैपनिंग ऑन द स्टेज। Let's take a look, let's take a look. लेट्स गो देयर। For the अभीश interview. भाई को दिखाओ जाओ। There was like the complete strategy which was like going through the custom rooms and all, but we couldn't just get through the routine what we were following. Right. What was the vital game change? What was the vital change in game that happened, which you're like, this is where the game completely turned towards your team? What do you think was that achievement in today's game?
Yeah, actually, after the first zone, we looted every compound. Then we moved to the middle zone. Like we took the middle compound, and zone just came at us, and then we just took it off. So there's a little bit of a luck that got involved in the fifth match where you took the zone, you were right in the middle, and the zone came to you. So you had a higher advantage of being in that particular area. My next question, and the question that goes to both of you at this point in time is, there is a lot of scoring that goes behind 20 points for each kill that you get. If you're number one, then 500 points. Where do you think you would probably land up in this game? And what do you think you should have done in the first two games to get that score up? Is there any regrets on that? We should have played like this before, actually. I think initially it was a passive game. This one was a very aggressive. You guys started off on an aggressive foot, and I think that itself was really advantageous for you, right? Exactly, actually, we played very well in every game, actually, and we took every game seriously, to be honest, yeah. So in this game, we didn't have the zone in the last time also, but we took that, risk and win the game. So, it's all about, the patience and everything. Well, that's right. That's the strategy that they took in the fifth game, and that really worked for you by being in the center of the circle. Lucky enough that the circle came to you, and so did all the players. And great job done.